जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज पहुंच चुके हैं पाकिस्तान की सबसे जनूबी पंजाब की खूबसूरत बकरा मंडी का विज़िट कराने। 17 जून 2026 से बुध का दिन ने आप दोस्तों को पूरी मंडी की अपडेट और पूरी मंडी का विज़िट कराएंगे। हर नस्ल हर कैटेगरी का आपको जानवर चेक कराएंगे। वीडियो के साथ आपने जोड़ के रहना। वीडियो आप दोस्तों ने मुकम्मल देखनी है। मेरी वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो आपने मतलब वक़ार गोल्ड फार्म को सब्सक्राइब करना है, मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करना है, ताकि हर आने वाली इसी तरह दोस्तों को वीडियो बआसानी और बातसली मिल सके। मेरे भाई सबसे पहले आपको 2027 की कुर्बानी के लिए खूबसूरत नस्ली रजनपुरी ब्लैक प्रिंट और शेरा में नागरा में बकरे चेक कराऊँगा। उसके अलावा 2027 की कुर्बानी के लिए आपको 0 साइज वाले मुद्रे चेक कराऊँगा। और उसके अलावा फार्मिंग करना चाहते हैं, रोज़गार के लिए जानवर परचेज करना चाहते हैं, आपको बच्चों वाली बकरियां गब्बर बकरियां चाहिए या मुद्री शीश चाहिए, तो आप कमीशन को या ब्रोकर से अजान से बचें, क्योंकि वो तो वीडियो लगाती हैं जिनका अपने ज़ाती जानवर नहीं होते। वो फेक से लगाती हैं अपना बंदा बिठा के, जब 600-700 मीटर दोस्तों को बुला के तो उनके साथ फरार दगाबाजी वाला काम धोखा देने के लिए, तो उन लोगों के पास दुआ करें। जो भी आपने जानवर परचेज करना है, अच्छे बंदे से रब्ता करें, अच्छे बंदे से कनेक्ट करें। आपको जानवर भी सस्ता बनेगा, रेट भी उनका आपको मुनासिब बनेगा और चीज़ क्वालिटी भी इंशाल्लाह ताला ओरिजिनल बनेगी। आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मतलब वक़ार गोल्ड फार्म को सब्सक्राइब करना है, मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करना है, मेरी वीडियो आप दोस्तों को अच्छी लगे तो लाइक करना है, ताकि हर आने वाली इसी तरह अपडेट दोस्तों को बआसानी और बातसली मिलती रहे। अगर मेरे भाई आप कारोबार करना चाहते हैं तो इस डेरा गाजी खान हफ्ते में 2 बार मंडी लगती है, हफ्ते वाले दिन और बुध वाले दिन। इस मंडी के अंदर आपको रेट भी मुनासिब बनेगा और चीज़ क्वालिटी भी ओरिजिनल बनेगी। हर नस्ल का हर कैटेगरी का आपको जानवर मिलेगा। जो दूसरे मंडियों से दूसरे फार्मों से अल्हम्दुलिल्लाह से इस मंडी के अंदर आपको 5 से 7,000 रुपये जानवर भी सस्ता बनेगा, उनका रेट भी आपको मुनासिब बनेगा। माशाल्लाह जी, सबसे पहले डेरा गाजी खान बकरा मंडी में आपको खूबसूरत रजनपुरी बकरे चेक करवाने जा रहा हूँ। टोटल ये कितना बकरे हैं भाई से इनकी डिमांड में लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल से सेल कितने में करेंगे, इनकी एज उम्र क्या है, और इंशाल्लाह ताला आपको पूरी फॉर्मेशन और पूरी मालूमात देते रहेंगे। भाई इनके क्या डिमांड कह रहे हैं? फाइनल आज मंडी कैसे जा रही है? सही है। आज दिन कौन सा है? बुध का दिन है। आपके पास टोटल कितना बकरे हैं? 8 बकरे। इनकी एज उम्र क्या होगी? ये 7 महीने। 7 महीने। ये 35,000 का फाइनल या कोई कमी पेशी मौके के अंदर हो जाएगी? कोई आ जाएगा तो हो जाएगी। मौके पे मज़ीद भी कमी पेशी हो जाएगी। जब आके लाइव देखेंगे तो आपको मौके पे कमी पेशी भी करा के देंगे इंशाल्लाह ताला, उनका रेट वगैरह भी मुनासिब करा के देंगे। इसी तरह आपको लाटे चाहिए, आपको 2027 की कुर्बानी के लिए बकरे चाहिए या फार्मिंग के लिहाज से आप बकरियां पालना चाहते हैं, तो इंशाल्लाह ताला आप मेरी वीडियो पाकिस्तान में देख रहे हैं या पाकिस्तान से बाहर जो मेरे दोस्त बैठे हुए हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी लोग देख रहे हैं, इसी तरह दोस्तों को वीडियो बआसानी और बातसली मिलती रहे। इस भाई से इनकी डिमांड वगैरह लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल इसे देने कितने की। सुबह का टाइम है, अभी 5 टाइम के अंदर जो मैं आपको छोटे 0 साइज़ वाले बकरे और बकरियाँ चेक करवाने जा रहा हूँ। उसके बाद आपको हर नस्ल हर कैटेगरी का आपको इस वीडियो के अंदर जानवर चेक कराएंगे। भैया कितना जानवर है टोटल? 20 जानवर। क्या मांग रहे हैं इनका? 25। फाइनल 20। आज मंडी कैसे जा रही है? मंडी सही जा रही है। मंडी सही जा रही है। और ये सारे मेल हैं या फीमेल हैं? फीमेल है। फीमेल हैं सब, ये मेल कोई नहीं है इसमें। माशाल्लाह 20 दाने हैं, पैन 20,000 के हिसाब से टोटल ये फीमेल हैं, खूबसूरत हैं और तोते नाक में ज़बरदस्त हुस्न के बादशाह। इसी तरह खूबसूरत बकरे चाहिए। ये कितने बकरे हैं भाई? ये तकरीबन 10 के। क्या मांग रहे हैं? 35। फाइनल जो है 32,000 के हिसाब से 35,000 रुपये डिमांड कह रहे हैं। और ये भी माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं, खूबसूरत है। मतलब वक़ार गोल्ड फार्म पे आप पहुंचना चाहते हैं, डेरा गाजी खान आप पहुंचे। इस तरह की नायाब चीज़ें आपको फिर मतलब वक़ार की खरीदारी भी करा के देगा, उनका रेट वगैरह भी इंशाल्लाह ताला इंतहाई मुनासिब करा के देंगे। और इस भाई से इनकी डिमांड वगैरह लेते हैं, क्या डिमांड करें और फाइनल इसमें सेल कितना में करेंगे? भाई कितना जानवर है? 19 जानवर है। कोई आपका जानवर सेल हुआ सुबह से? नहीं। आज मंडी कैसे जा रही है? मंडी बहुत मठी है ना। और क्या मांग रहे हैं इनका? 55,000। फाइनल कितने में देंगे? 22,000। और इतना कह रहे हैं, मंडी भी स्लो है, फिर 22,000 के हिसाब से कह रहे हैं। जो आपने सेल करना है वो बात कह दें। 20,000 है। नहीं 20,000 ज़्यादा है, जो आपने फाइनल बताना है वो बात कह दें।
18 हज़ार के हिसाब से कितना नाग बताया आपने? 19 दाने आपको 18 हज़ार के हिसाब से पुट्ठे के हिसाब से बनेंगे। सारे बकरे और खूबसूरत बकरे हैं। आप इन बकरों के साथ फार्मिंग करना चाहते हैं तो गर्म इलाके में, सर्द इलाके में या पहाड़ी इलाके में फार्मिंग करना चाहते हैं, ये बेस्ट नस्ल है। क्योंकि हर इलाके में आप फार्मिंग भी कर सकते हैं और पाल भी सकते हैं। ये गर्म इलाके सर्दी में ये बर्दाश्त करने वाले जानवर हैं। आप इनको जिस तरह का चारा वगैरह डालें ये शौक दिखाते हैं। ये तोते फेस के अंदर खूबसूरत जानवर हैं। ये फार्मिंग के लिए आप 27 कुर्बानी के लिए जानवर परचेज करना चाहते हैं तो हमसे रब्ता करके इंशाअल्लाह आपको रेट जो मौके पर जितना कमी पेशी होगी वो भी आप दोस्तों को करा के देंगे। और ये भी माशाल्लाह प्यारा सा खूबसूरत एक लाट आ रहा है। भाई से भी इनके डिमांड लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल इसमें सेल कितना में करें, टोटल ये कितना नाग हैं। इंशाल्लाह ताला आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है और वीडियो आप दूसरों से स्किप नहीं करनी। भाई ये कितना बकरे हैं? 19। क्या मांग रहे हैं इनका? इनका भाई 25। नहीं फाइनल कितने में देंगे? फाइनल ही आएगा, कमी पेशी नहीं होगी? 32 रहे, 30 32। अच्छा फाइनल 25 हज़ार के हिसाब से। कोई दोस्त दूसरे शहर से आ जाए तो मौके पे कितना कमी पेशी जो आपने सेल करना है वो बात कह दें। मौके पर हाँ वो 2000 छोड़ देंगे। फाइनल बताना। और माशाल्लाह ये चीज़ें आप चेक कर लें और 23 हज़ार के हिसाब से कह रहे हैं। मौके पे मज़ीद भी आप लोगों को कमी पेशी करा के, क्योंकि गाहक वगैरह होते हैं ना, इस वजह से थोड़ा सा रेट ज़्यादा कहते हैं। ये चीज़ें आपको चाहिए तो इंशाल्लाह 17 से 18 हज़ार के हिसाब से जानवर लेके देंगे, क्योंकि जिनकी इनकी डिमांड है आप पूरा ये लाट लेंगे। अगर मेरे भाई आपको 1 चाहिए, 2 चाहिए, इनके अंदर आपको 5 चाहिए, 10 चाहिए, आप फार्मिंग के लिहाज से जानवर पालना चाहते हैं, आप रोज़गार के लिए लेना चाहते हैं तो इंशाल्लाह ताला आपको ख़रीदारी भी करा के देंगे और उनका रेट भी आपको मुनासिब करा देंगे। इसी तरह खूबसूरत राजनपुरी तोते, नाक में हुस्न के बादशाह आपको लाटें भी चेक कराएंगे, एक एक बकरा चेक कराएंगे और वीडियो के साथ आपने जो कि ना आपको पूरी इन्फॉर्मेशन और पूरी मालूमात देते रहेंगे। और इस भाई के पास ये टोटल कितना बकरे हैं और क्या मांग रहे हैं और फाइनल सेल कितना में करें? भाई क्या मांग रहे हैं फाइनल? भाई 1,10,10 नहीं फाइनल 85। तो कितना टोटल बकरे? 11। कोई दोस्त आ जाए मौके पे कितना कमी पेश हो जाएगी? नहीं बता दे फिर भी 80। और माशाल्लाह 80 हज़ार के हिसाब से ये बकरे आप चेक कर लें। मजीद भी मौके पे कमी पेशी हो जाएगी जब आके लाइव देखेंगे। मेरे भाई ये भी आप लाट चेक कर सकते हैं। खूबसूरत शेरा प्रिंट, अमाथरी बीतल और ब्लैक बीतल शेरा में बकरे आ रहे हैं। ये टोटल कितना बकरे हैं भाई से इनकी डिमांड लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल इसमें सेल कितने में करेंगे, इनकी एज उम्र क्या है और लाइव वेट इनका वज़न कितना है। 2027 की कुर्बानी के लिए इसी तरह खूबसूरत बकरे चाहिए जो अल्हम्दुलिल्लाह से अच्छा खासा मुनाफा आप कमा सकते हैं। ये बनने वाली चीज़ें हैं, अच्छा वज़न करते हैं, अच्छी खूबसूरती निकालते हैं। जो इनकी डिमांड वगैरह होती है बहुत ही मुनासिब होती है। और इस भाई से इनका रेट लेने जा रहा हूँ और क्या मांग रहे हैं और फाइनल से सेल कितने में करेंगे। भाई ये क्या मांग रहे हैं इनका? 52,000। नहीं सेल कितने में करेंगे? 45 हज़ार की जो आपने सेल करने हैं। दूसरे शहर से दोस्त आ जाए वो आपने ईमानदारी से बताना है जो आपको 2-4 पैसे बच जाए। नहीं सेल कितने में करें? 45 हज़ार कह रहे हैं, मुझे पता है ना 32-33 में जो मंडी तेज होती है ना उस टाइम सेल होते हैं। ये तो 16-17 हज़ार के हिसाब से है। ये कितने में फाइनल देंगे? 45,000। कमी पेशी नहीं होगी, मौके पे भी नहीं होगी। कितना ये बकरे? 19 दाने। इनकी एज में क्या होगी? 4 माह 5 माह 4 से 4.5 और 3 माह 5 माह वाले बकरे आपको 45 पे बनेंगे। ये बकरे माशाल्लाह आप चेक कर लें। इसी तरह आपको खूबसूरत और नस्ली बकरे चाहिए, मज़ीद मौके पे कमी पेशी हो जाएगी। जब आके लाइव देखेंगे आपको ख़रीदारी भी करा के देंगे, उनका रेट वगैरह भी आपको मुनासिब करा देंगे और चीज़ क्वालिटी भी इंशाल्लाह ओरिजिनल लेके देंगे। इस भाई के पास शेरा पेंट के अंदर बकरे आ रहे हैं, देसी नॉर्मल से इसके अंदर जो गर्म इलाके में, सर्द इलाके में फार्मिंग करना चाहते हैं तो ये नस्ल बेस्ट है। ये मेरे भाई आप परचेज करना चाहते हैं, आप ख़रीदारी भी करा के देंगे, उनका रेट भी आपको मुनासिब करा देंगे। इस भाई से इनकी डिमांड लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल इसमें सेल कितने में करेंगे। भाई क्या मांग रहे हैं? 17। फाइनल16। ये कितना टोटल जानवर है? 14 नाग है टोटल। ये बकरे 17,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं, फाइनल 16,000 के हिसाब से। ये बकरे माशाल्लाह आप चेक कर लें तो वो 45 कह रहे हैं वो, क्योंकि वो आपको बनेंगे 27 से 28 से 30 हज़ार के हिसाब से। और इसी तरह आपको नस्ली लाटों के हिसाब से चाहिए, 1-2 बकरे लेना चाहती हैं या 40 से 50 दाना चाहिए, जितना भी तादाद के अंदर जानवर चाहिए तो आपने वीडियो मेरी पहली बार देख रहे हैं तो मलक वक़ात गोट फार्म को सब्सक्राइब करना है, मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करना है ताकि हर आने वाली इसी तरह दोस्तों को वीडियो बआसानी और बातसली मिलती रहे। आज तक क्या मांग रही इन लाट का? 14,000। फाइनल 14,000 के हिसाब से 1000 500 1000 दो जो मौके पे कमी पेश हो जाएगी। ये कितना नाग है सारे?
एक की 22 लाख 21 से 22 है। सारे नर हैं या मादियाँ भी कोई है? सारे नर और सारे खूबसूरत है। 20 से 21 दाने हैं। 14,000 रुपये डिमांड कह रहे हैं, फाइनल कह रहे हैं। मौके पे कोई दोस्त आ जाए तो आज सब कह रहे हैं 12,000 के हिसाब से मैं दे दूँगा। ये पूरा आप लाट लेना चाहते हैं तो ये लाटें चाहिए। आप आंखों के सामने मनाजिर चेक करें आपको, क्योंकि जो फैक से लगाते हैं, गला रह लगाते हैं, धोखा दे के नहीं देने की नहीं है। तो क्योंकि अपना बंदा बिठाते हैं जो कहते हैं 7,000 के 8,000 के हिसाब से पूछे के हिसाब से बन जाएंगे। इस लोगों से आप बच्चे। जो भी आपको जानवर चाहिए अच्छे बंदे से, कारोबारी बंदे से रब्ता करेंगे तो आप दोस्त भी कामयाब होंगे। आपको रेट भी मुनासिब बनेगा और चीज़ क्वालिटी भी इंशाल्लाह ओरिजिनल बनेगी। और ये भी आप माशाल्लाह लाट चेक कर सकते हैं। 10 से 12 दाने खड़े हुए हैं और ये टोटल मेरे ख्याल में मेल होंगे। कोई इसमें कोई फीमेल भी आ जाती हैं लाट के हिसाब से जिन लोगों ने परचेज़ें की होंगी। तो अगर मेरे भाई इस तरह के आपको खूबसूरत लाटें चाहिए तो ये आप अल्हम्दुलिल्लाह से अच्छा खासा मुनाफा भी कमा सकते हैं। थोड़े पैसों से आप कारोबार कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह से इस तरह की आपको लाटें चाहिए, जितना भी तादाद के चाहिए। आप बड़ा जानवर एक लेंगे, छोटा लेंगे आप 7 से 8 जानवर। इसी तरह आपको रेट भी मुनासिब बनेगा और चीज़ क्वालिटी भी इंशाल्लाह ओरिजिनल बनेगी। भाई क्या मांग रहे हैं? फाइनल 22,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं और फाइनल जो ना 20,000 के हिसाब से ये लाट माशाल्लाह पूरा चेक कर लें। इसी तरह आपको लाटें चाहिए, 1-2 बकरा लेना चाहते हैं तो मज़ीद भी मौके पे कमी पेशी हो जाएगी, वो भी आप दूसरों को इंशाल्लाह करा के देंगे। भाई कोई मौके पे कमी पेशी हो जाएगी नहीं होगी? हो जाएगी इंशाल्लाह। कितना होगी? 18,000 के हिसाब से माशाल्लाह ये पूरा आपको लाट बनेगा। मेरे भाई ये राजनपुरी गुलाबी तोते फेस के अंदर आप लाट चेक कर सकते हैं। लाट के अंदर कितना दाने हैं भाई से इनकी डिमांड लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल इसमें सेल कितने में करेंगे। इसी तरह खूबसूरत आपको लाटें चाहिए। देरा गाजी खान बकरा मंडी में आप पहुँचें, आपको रेट भी इंशाल्लाह ताला इंतहाई मुनासिब करा देंगे और चीज़ क्वालिटी भी इंशाल्लाह ओरिजिनल लेके देंगे। मतलब क्या मांग रहे हैं? इनका 55 का फाइनल इनका 48 और माशाल्लाह 55,000 रुपये डिमांड कह रहे हैं और फाइनल जो ना 48 आपको 48,000 के हिसाब से बनेंगे। यह पूरा आपको लाट चाहिए तो मज़ीद मौके पे कमी पेशी हो जाएगी। तो इनकी एज की बात की जाए तो 7 से 8 महीने। ये राजनपुरी नस्ली अब्दुल्लाह शेरापन के अंदर बकरे आ रहे हैं। इस भाई से इनकी डिमांड लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल से सेल कितना में करेंगे। और इनके मैं आपको फेस वगैरह भी आपको दिखा देता हूँ, इनकी खूबसूरती भी आप चेक कर लें। और सारे सेहतमंद डबल के अंदर खूबसूरत बकरे चारा वगैरह खाने वाले और पली पलाई चीज़ें इस तरह की आप लेना चाहते हैं तो बकरा मंडी में पहुँचें। हफ्ते में 2 बार मंडी लगती है। इस मंडी के अंदर इंशाल्लाह ताला आपको रेट भी इंतहाई मुनासिब करा देंगे। भाई कितना ये बकरे हैं? क्या मांग रहे हैं इनका? फाइनल हाँ फाइनल। और माशाल्लाह ये बकरे 9 टोटल बकरे हैं। 60,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं और फाइनल जो ना 55,000 के हिसाब से मज़ीद भी इंशाल्लाह मौके पे कमी पेशी हो जाएगी। ये मेरे ख्याल में आपको 48 से 50,000 के हिसाब से बन जाएंगे। क्योंकि दाग वगैरह लगे हुए हैं तो 5,000 से 7,000 रुपये रेट ऊपर करते हैं। क्योंकि वो नया जो बंदा होता है उसको रेट का बाज़ार का पता नहीं होता, इस वजह से वो क्योंकि भूल के ले जाता है। जब आके मौके पे देखेंगे इंशाअल्लाह ख़रीदारी भी करा के देंगे, उनका रेट भी इंतहाई मुनासिब करा देंगे। मेरे भाई इस जगह पे जो आ चुकी हैं फ्राइडे टाइप के खूबसूरत राजनपुरी बकरे चेक करवाने जा रहा हूँ। आप 2027 की कुर्बानी के लिए परचेज़ करना चाहते हैं या आप बकरियों के लिए लेना चाहते हैं या शौक़ के लिए पालना चाहते हैं, रोज़गार के लिए लेना चाहते हैं, जिस नस्ल का और जिस कैटेगरी चाहिए और जिस हिसाब से चाहिए तो आप दोस्तों ने वीडियो मुकम्मल देखनी है। वीडियो आप दोस्तों ने स्किप नहीं करनी। इसी तरह अपडेट दोस्तों को मिलती रहेगी। अगर मेरे भाई कारोबार करना चाहते हैं, बिज़नेस करना चाहते हैं, रोज़गार के लिए लेना चाहते हैं तो आपको इंशाअल्लाह हर नस्ल हर कैटेगरी का जानवर मिलेगा। उनका रेट भी इंशाअल्लाह इंतहाई मुनासिब करा देंगे। 40 चाहिए, 50 दाना चाहिए, 100 दाना चाहिए, 200 दाना चाहिए, जितना भी तादाद के आपको जानवर चाहिए तो वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। वीडियो मेरी स्किप नहीं करनी। इसी तरह न्यू अपडेट आप दोस्तों को मिलती रहे। ये देखें डबल डी के अंदर सेहतमंद बकरे आ रहे हैं और सारे नायाब चीज़ें हुस्न के बादशाह। अगर मेरे भाई इस तरह की लाटें चाहिए, 1-2 बकरा चाहिए, जितना भी तादाद के आप जानवर चाहिए तो आपने मेरे मतलब अक्कास से रब्ता करके आप ख़रीदारी भी करा के देंगे। इंशाअल्लाह ताला उनका रेट भी आपको मुनासिब करा देंगे। आपको पूरी फॉर्मेशन के साथ और पूरी मालूमात देते रहेंगे। और इस भाई से इनकी डिमांड लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल की सेल कितने में करें। नवीद भाई क्या मांग रहे हैं? मंडे दे तो मंडे पे 70-50 मांग रहे हैं। हाँ जी फाइनल जो है ना 45,000। कितना टोटल बकरे? 18 बकरा। इनकी एज जुमला क्या होगी? तकरीबन 5 या 6 महीने। 5 से 6 माह। ये 45 पे देंगे। हाँ। इस दोस्त आ जाए 500,000 कमी पेशी नहीं हो जाएगी? 5,000 छोड़ देंगे।
ज्यादा नहीं होगा। ये 18 बकरे ये भाई से साथ सुन रहे हैं 45 पे ये 45,000 के हिसाब से बनेंगे। इनकी एज उम्र की बात की जाए तो 5 महीने 6 महीने 45 पे आपको बनेंगे। इसी तरह खूबसूरत नस्ली आपको लाटें चाहिए, एक दो लेना चाहते हैं, अपनी मर्जी चॉइस करना चाहते हैं तो वीडियो के साथ जोड़ के रहना इंशाल्लाह ताला। इसी तरह आपको मजीद भी 500,000 कमी पीछे में वो भी आप दूसरी करा के देंगे। और ये भी लाट खड़ा हुआ है, भाई से रेट लेते हैं क्या मांग रहे हैं और फाइनल इसे सेल कितने में करेंगे। भाई क्या मांग रहे हैं, फाइनल कितने में देंगे। और 75,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं, फाइनल जो ना 65,000 के हिसाब से ये बकरे बनेंगे। जितना भी मेरे दोस्त देख रहे हैं आपने कमेंट बॉक्स में जरूरी नहीं है और मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, किस शहर से देख रहे हैं और आज की रेट के हवाले से आज मंडी की कैसे सूरत हाल जा रही है, मंडी तेज़ जा रही है या अल्हम्दुलिल्लाह स्लो जा रही है, तो वो आपने ज़रूर कमेंट पर बताना है। और इसी तरह खूबसूरत नस्ली राजनपुरी तोते नाक में प्योर चीज़ें लेना चाहते हैं तो ये देरा गाजी खान बकरा मंडी में आप पहुँचे हैं। तो सेल कितने में करें भाई, क्या मांग रहे हैं। फाइनल कितने में देंगे। 40। ये कितना टोटल बकरे आपके पास। 12। ये और दूसरे कौन से खड़े हुए हैं, दूसरे कौन से खड़े हुए हैं। ये सारे आपकी हैं। इनकी एज में क्या होगी। हमारे इधर में 3.5 तो 4 महीने 3.5 से 4 महीने वाले बकरे आपको 40,000 के हिसाब से बनेंगे। ये बकरे माशाल्लाह आप चेक कर लें। इसी तरह आपको लाटें चाहिए तो आपने ज़रूर देरा गाजी खान में पहुँचना है। मौके पे मज़ीद भी कमी पेशी हो जाती है, जब आके लाइव देखेंगे आपको ख़रीदारी भी करा के देंगे इंशाल्लाह ताला। आपको रेट मुनासिब करा के देंगे, हर चीज़ की हमें जिम्मेदारी होगी, जो भी आपको जमा चाहिए इंशाल्लाह ताला। आप कार्गो मंगवाना चाहते हैं तो कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है, आप कार्गो मंगवा सकते हैं। कार्गो से बेहतर ये आप लाइव देखें। हर वीडियो के अंदर मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ, जो भी आपको जानवर चाहिए लाइव देखें, अपनी मर्जी और अपनी हैसियत के मुताबिक जानवर ले सकते हैं। अच्छा जी, 2027 की कुर्बानी के लिए आपको पेवर सुल्तान के बच्चे चेक करवाने जा रहा हूँ। ये जोड़ी भाई के पास खड़ी हुई है तोते फेस के अंदर हुस्न के बादशाह। आपको दिखाने का यही मकसद होता है, जो ओरिजिनल चीज़ होगी सबसे पहले आपने उनका रेट चेक करना है, उनकी हाई लंबाई देखनी है। आप इनकी सेवा करते हैं, अच्छी मेहनत करते हैं, अच्छी खुराक डालते हैं तो कम से कम मैं यकीनन के साथ आप कह रहा हूँ ये जोड़ी आप 2027 की कुर्बानी पे लगाना चाहते हैं रोज़गार के लिए तो कम से कम अल्हम्दुलिल्लाह से 8 से 9 लाख 10 लाख की आप जोड़ी बेच सकते हैं, क्योंकि ये चीज़ बनने वाली है। इनका जो लाइव वेट वज़न होता है तो 2 मन 2.5 मन 3 मन से चला जाता है। आप खुराक पे अच्छी डालेंगे तो चीज़ अच्छी बनेगी। और भाई से इनकी जोड़ी की डिमांड लेती हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल से सेल कितना ना करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, इनकी एज उम्र क्या होगी। 1 महीने 1 2 महीने 1 2.5 महीने। जो 2.5 माह वाला पड़ा खड़ा हुआ है ये 2 महीने का है। जोड़ी क्या डिमांड कह रहे हैं। 1.5 लाख जोड़ी का। नहीं, सेल कितने में करेंगे फाइनल। 1.40 का। 1.40 ज़्यादा कह रहे हैं। जो आपने 2-4 पर आपको हाकी ला की मजदूरी बात जाए, कोई दोस्त लेना चाहे कोई मौके पे आ जाएगा तो इंशाल्लाह डिस्काउंट कर देंगे। बाकी इस टाइम मंडी पे बैठे हुए हैं, बै नहीं खोल सकते हैं। हाँ जी माशाल्लाह 1,50,000 रुपये जोड़ी का डिमांड कर रहे हैं। फाइनल जो ना 1,40,000 के हिसाब से 70,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। मजीद मौके पे कमी पेशी हो जाएगी जब आगे लाइव देखेंगे इंशाल्लाह। इसी तरह आपको मुनासिब रेट भी करा के देंगे और चीज़ क्वालिटी ओरिजिनल लेके देंगे। और इस भाई के पास 6 से 7 दाने लाखे और कक्के बिले तोते फेस के अंदर हुस्न के बादशाह सुल्तान के बच्चे खड़े हुए हैं। ये क्वालिटी आप चेक करें, खूबसूरती चेक करें। इसी तरह भाई उनसे रेट लेते हैं और क्या मांग रहे हैं और फाइनल से सेल कितने में करेंगे। मुझे क्या मांग रहे हैं इनका। फाइनल कितने में देंगे। ये जोड़ी का मांग रहे हैं ना 1,60,000 रुपये। कोई दोस्त मौके पे आ जाए क्या कमी पेशी हो जाएगी। 1,50,000 की आपको जोड़ी बनेगी। चीज़ें माशाल्लाह आप चेक कर लें, मजीद भी मौके पे इंशाल्लाह कमी पेशी हो जाएगी। माशाल्लाह जी भाई के पास ये कक्का बिला और खूबसूरत और हुस्न का बादशाह बच्चा खड़ा हुआ है। इनकी हाई लंबाई देखें और 5 गिरा आप चेक करें। भाई से रेट लेते हैं, क्या मांग रहे हैं, फाइनल कितने में सेल करेंगे। भाई क्या मांग रहे हैं। फाइनल 65,000 रुपये डिमांड करें। फाइनल जो ना 55 का। ये दूसरी साइड भी आप चेक कर सकते हैं। और इसी तरह लाटों के हिसाब से चाहिए, 1-2 चाहिए। साले भाई कितना आपके पास जानवर है। क्या मांग रहे हैं। नहीं फाइनल 35 ज़्यादा नहीं, साढ़े 9 के 9 7.5 जा रहे हैं। चीज़ें मैंने देखी हैं, कोई मौके पर दोस्त आ जाए तो क्या कमी पेशी हो जाएगी। आपने सेल करने वो बात कहते हैं 30 में बन जाएंगे। 30,000 के हिसाब से बन जाएंगे। 9 दाने चीज़ें देखें, जो 65-70 मांगते हैं वही चीज़ें आपको 30,000 के हिसाब से बन रही हैं। इसी तरह आपको खूबसूरत मुंदरे चाहिए और 2 4 6 8 तो एक ये नट हो
ये 9 दाने आपको चाहिए, मजीद भी मौके पे कमी पेशी हो जाएगी। तफरीर के पास एक बच्चा खड़ा हुआ है, इस बच्चे की डिमांड लेते हैं, क्या मांग रहे हैं और फाइनल फाइनेंशियल कितने लग रहा है? तफरीर क्या मांग रहे हैं? फाइनल 55,000 और 65,000 रुपये मांग रहे हैं। फाइनल जो ना 50,000 का बच्चा मिलेगा। और बच्चा माशाल्लाह आप चेक कर लें, इनकी खूबसूरती भी आप चेक कर लें। ये देरा गादी खान मुंद्रा मार्केट है, बहुत खूबसूरत मुंद्रे होते हैं। इस मंडी के अंदर लाटे बनेंगे। अगर मेरे भाई आपको जितना भी तादाद करना चाहिए, आप रोज़गार के लिए चाहते हैं, सेलिंग परचेजिंग के लिए जानना चाहिए, तो वीडियो आप दूसरे मुकम्मल देखनी है, वीडियो स्किप नहीं करनी है। भाई क्या मांग रहे हैं इनका? 75 में फाइनल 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 65 दे बस। ये कितना टोटल मुंद्रे आपके पास? 10 पीस 10 पीस ये खड़े हुए पड़े। इनकी एज में क्या होगी? 6 महीने 6 महीने के मुंद्रे आपको 65,000 की 60,000 रुपये बताए ना, 65,000 के हिसाब से बनेंगे। और मज़ीद मौके पे कमी पीछे हो जाएगी, जब आके लाइव देखेंगे तो ख़रीदारी भी करा के देंगे आपको, रेट भी इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब करा देंगे। सुल्तान की ब्रीड लेना चाहते हैं, देसी लेना चाहते हैं, खूबसूरत जितना भी तादाद चाहिए तो इंशाल्लाह ताला आप ख़रीदारी भी करा के देंगे।